अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये देखे भाई माशाल्लाह भैया क्या बात है। चेक करें और ये चेक करें, सही है भाई। शिकार पे आए पिछड़ी से भैया ले और चरना जाए, खूब शिकार मारे। सही है भाई, ओके की रिपोर्ट है। ये पिछड़ी के मना शिकार की ओके की रिपोर्ट है। क्या बात है भाई, देख के दिल खुश हो गया भाई माशाल्लाह। सही है भाई, हम जा रहे हैं शिकार पे, तो ये ओके की रिपोर्ट है। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाइयों दोस्तों, क्या हाल है आप लोगों के। अच्छा भाइयों, आज तकरीबन 1 महीने बाद फिर से हम आ चुके हैं केमाड़ी, तो इंशाल्लाह हम जाएंगे शिकार पे। और बड़े फ़िलहाल अच्छी रिपोर्टें आ रही हैं यहाँ की, तो इसीलिए हमने सोचा कि यहाँ एक ट्रिप लगाया जाए, और इसके बाद इंशाल्लाह चरना इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो 29 तारीख को इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा ज़रूर जाएंगे चरना। तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दूसरों तक शेयर करें। सही है भाई, क्वालिटी के साथ वशवाश। ये देखिए भाई, बाबा जी कुछ ला रहे हैं, तो देखते हैं क्या ला रहे हैं। क्या ला रहा है बाबा जी? कग्गा तो नहीं है? हाँ हाँ, क्या बात है, दूतर। ये देखे भाई माशाल्लाह एक और दाना लग चुका है। क्या ला रहा है? हीरा लाल पन्ना लाल, क्या बात है वल्लाह। आ गया हीरा लाल पन्ना लाल केमाड़ी में भी भाई, वश हो गया। यहाँ दिखाओ तो सही उस्ताद, अपना चेहरा भी तो दिखाओ। क्या बात है, ज़बरदस्त। ये देखे भाई एक और हीरा लाल पन्ना लाल, हीरा मामे का एक और हीरा लाल पन्ना लाल है। क्या बात है, ज़बरदस्त, ओके की रिपोर्ट है। देखिए भाई माशाल्लाह एक और दाना लग चुका है, क्या ही बात है, साइज वाला लग रहा है। हीरा लाल पन्ना लाल माशाल्लाह, क्या बात है, बेहतरीन हो गया भाई। ओके ओके, ये देखो एक ये लेटा हुआ है इधर। ये देखे भाई मुश्का है, बोरा मुश्का। सही है भाई, ओके की रिपोर्ट है। भाई माशाल्लाह क्या ही बात है, हीरा लाल पन्ना लाल आ चुका है। क्या ही बात है, वश हो गया भाई माशाल्लाह। क्या बात है, क्या बात है, सोते हुए भी कब्रस्तान आ रहा है भाई, सोते हुए। क्या बात है वल्लाह, मज़ा आ गया। ये देखे भाई माशाल्लाह काला दंदिया आ चुका है। अच्छा भाइयों, पानी से सीधा लगा हुआ है कड़क, तो पूरा एक वाम मैंने पीछे ये वज़न रखा है माशाल्लाह। दाना खुद फिट हो रहा है भाई, क्वालिटी के साथ वश वाली रिपोर्ट दे रहा हूँ। ये देखें भाई माशाल्लाह एक और दाना लग चुका है। क्या बात है, क्या बात है भाई, कब्रस्तान ज़बरदस्त। देखिए भाई माशाल्लाह एक और दाना, क्या बात है, हीरा लाल पन्ना लाल। यही है हीरा लाल पन्ना लाल। आज अच्छे पॉइंट पे आ चुके हैं भाई माशाल्लाह, ज़्यादा दूर भी नहीं है, चैनल से थोड़ा ही बाहर हम लोग खड़े हुए हैं। देखिए ये चैनल है आगे, इससे थोड़ा बाहर हम लोग यहाँ खड़े हुए, ज़्यादा दूर नहीं है भाई। ये देखिए और चाइना के पत्थर भी नज़र आ रहे हैं आपको। सही है भाई, हीरा लाल पन्ना। ये देखिए भाई माशाल्लाह सही साइज़ वाला दाना है, सही साइज़ वाला, मगर है डोरी पतला, तो उस्ताद खेलते ले आ रहे हैं इसको। ले आओ खेलते हुए ले आओ। और वरम भी ऐसा है, क्या ही बात है, झूलेलाल वाले वरम है, झूलेलाल। माशाल्लाह माशाल्लाह, काला दंदिया साइज वाला। सबर नहीं, उठा सा तेरा डोरी, सबर। ये देख लो भाई, देख लिया, मैं वीडियो बंद कर रहा हूँ भाई मेरे। ये आप लोगों को अंदाज़ा हो सकता है कि ये कितना बड़ा दंदी है? नहीं हो सकता है ना, अभी आपको अंदाज़ा कराते हैं। क्या बात है, कापड़ है कापड़। ये देख लो कितना बड़ा है। अच्छा ऐसे भी नहीं तो ऐसे देख लो, ये मेरा हाथ, ये देखे भाई मेरा, ओहो उस्ताद, ये तो भाई सेटिंग से मेरे हाथ से भी बहुत बड़ा है। नहीं भाई, क्या बात है माशाल्लाह, काला दंदिया वश वाला। अच्छा भाइयों, ये देखे माशाल्लाह दोगला हीरा, क्या बात है, ये चाइना से मंगाया हुआ हीरा है। सही है भाई,
इसको कहते हैं दोगला हीरा। सही है भाई, ओके की रिपोर्ट है। देखो भाई एक और रहा दोगला हीरा, चाइना से मंगवाया हमने भाई, क्वालिटी के साथ। किसी को चाहिए तो बता देना भाई। सही है। ये देखिए भाई छोटा कब्रिस्तान भी आ चुका है। क्या बात है वल्लाह, बेहतरीन हो गया। और हवा और वरम, क्या ही बात है। आज तो क्लिफ्टन के झूले हैं भाई, जिसको भी झूलने कल से आ जाए इंशाल्लाह केमाड़ी। ये देखे भाई माशाल्लाह कब्रिस्तान ले आए भाई, क्या बात है, बेहतरीन हो गया। अच्छा भाइयों, ये आज की हमारी रिपोर्ट माशाल्लाह से भाई। ये 4 और ये 2, ये 6 दाने मैंने मारे हैं भाई माशाल्लाह। और ये देखे भाई माशाल्लाह सही साइज वाला धंधिया। और ये हीरा लाल, पन्ना लाल और ये छोटे मोटे मच्छी, ये उस्ताद ने मारे हैं माशाल्लाह, क्या ही बात है। और ये हीरा लाल और ये कब्रिस्तान और ये उस्ताद ने मारे। सही है भाई। और ये 2 हीरा लाल, पन्ना लाल और ये मच्छी, ये दिलावर खान ने मारे बाबा। सही है। ये आज की हमारी रिपोर्ट। सही है भाइयों। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दूसरों तक शेयर करें। खैर इतनी खास रिपोर्ट नहीं है, मगर फिर भी अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, अच्छा गेम हुआ। ये हवा बहुत ज़्यादा थी और ये रिपोर्ट लगी है फिलहाल। सही है भाई, ओके, अल्लाह हाफ़िज़।